दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि 18 इंची का एग्जास्ट जो है हाथ से घुमाने पे घूम रहा है फ्री, लेकिन लाइन देने पे जाम हो जाता है। देखिए मैं हाथ से घुमा कर दिखा रहा हूँ, ये अपने आप घूम रहा है। लेकिन जब हम इसमें करंट दे देंगे तो ये अपनी जगह धीमे धीमे घूमेगा और अचानक से रुक जाएगा। देखिए इसमें क्या खराबी है ये जानेंगे, तो हम पहले करंट दे के देखते हैं। इसमें हम करंट देते हैं, देखिए दोस्तों ये हल्का सा घूमा और ये रुक गया। इस तरह यही प्रॉब्लम है इस 18 इंची एग्जास्ट में। इसको हमें बनाना है दोस्तों, किस तरीके से हम बना सकते हैं आज की इस वीडियो में यही जानेंगे हम। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो है हाथ से घुमाने फ्री है, लेकिन इसमें जब करंट दे देते हैं तो ये रुक जाता है। तो इसमें क्या खराबी है, वायरिंग खराब है या फिर इसकी सॉफ्ट कटी हुई है, ये जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए दोस्तों। सबसे पहले हम इसकी मोटर को खोल लेंगे, देखेंगे कि इसकी सॉफ्ट तो नहीं कटी है। यदि सॉफ्ट कटी होगी, थोड़ी बहुत कटी होगी तो नई वायरिंग डालने पे चल जाएगी, ज़्यादा कटी होगी तो इसको ख़राब ले जाना पड़ेगा। सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं दोस्तों, 18 इंची का एग्जास्ट जो है इसको, ये हमारा 8 नंबर रिंच है, इस 8 नंबर रिंच से ये खुलेगा। तो इसको हम पेज को खोल लेते हैं सबसे पहले। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है, ये हमने पीछे वाला पल्ला इसका निकाल लिया है। और ये देखिए अब इसकी कॉइल को हम निकाल लेते हैं। ये हमारी इसकी बाइंडिंग है। तो देखते हैं इसमें खराबी कहाँ से है। तो पहले हम नीचे वाली ऊपर वाली वायरिंग देखते हैं दोस्तों। ये देखिए हमारी वायरिंग ये फिर ठीक है, डायल भी नहीं है वायरिंग में। लेकिन जो पीछे वाली वायरिंग है इसमें इसकी सॉफ्ट हल्की सी घिसी हुई लग रही है। देखिए देख सकते हैं आप लोग, इसमें जो वायरिंग का पल्ला है तो ये हिलता होगा, इसलिए आवाज़ रुक जाता होगा। ये देखिए इसकी वायरिंग जो है कितनी घिस गई है। इसको इसमें लगाने पे लगा के चेक कर लेते हैं। ये देखिए हल्का सा जो है इसमें प्ले है, थोड़ा सा और हम साइड से करके दिखाते हैं आप लोग को। ये देखिए दोस्तों कितना प्ले है इसमें। इसकी सॉफ्ट वायरिंग जो है ढीली पड़ रही है, इसलिए इसलिए रोटर जो है, जो ये रोटर है हमारा, वो बाइंडिंग में लड़ने लगता है, इसलिए रुक जाता है। ये देखिए आपको दिखा रहे हैं हम, इसकी सॉफ्ट जो है पीछे वाली धुर्रा जो है घिसा हुआ है इसका यहाँ पे हल्का सा। तो हम आपको इसमें नई वायरिंग डाल के ट्राई करके दिखाते हैं चलता है या फिर नहीं चलता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम एक बार और देख लेते हैं कितना प्ले है इसमें। ये देखिए दोस्तों इतना प्ले है। ये वाला जो बीच वाला रोटर है हमारा, ये बाइंडिंग में चिपक जाता है आके प्ले की वजह से, इसलिए हमारा जो है कूलर रुक जाता है चलते चलते। देखिए दोस्तों हमें इसकी बैरिंग बदल के देखते हैं। अगर बैरिंग नई टाइट रहेगी तो ये हमारा कूलर चल जाएगा। ये हमने SCH की नई बैरिंग ली है। इस बैरिंग का नंबर है दोस्तों 6202। मैं आपको इसका पैकेट खोल कर दिखाता हूँ। यहाँ पे हमें लगानी है नई बैरिंग। ये देखिए दोस्तों, ये बैरिंग भी हमारी इसमें आराम से बैठ गई है, ढीली भी पड़ रही है। तो अब हम इसको चेक करेंगे कि हमारी पुरानी बैरिंग भी इतनी ढीली है या फिर इससे ज़्यादा ढीली है। ये हमें खराद पे ले जाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये बैरिंग जो है फ्री है। इस सॉफ्ट में इतना फ्री नहीं होना चाहिए। तो हम इस बैरिंग को अब निकाल लेते हैं। सबसे पहले इस बैरिंग को निकाल के चेक कर लेते हैं एक बार। इसको हम सॉफ्ट की सहायता से इससे ठोकेंगे थोड़ी से, तो ये हमारा जो बैरिंग निकल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको निकाल दिया है बैरिंग को। देखिए ये 6202 यहाँ पे लिखा हुआ है 2RS, ये ओरिजिनल बैरिंग है SCH की। इसमें भी देखिए आपको दिखा रहे हैं 6202 2RS लिखा हुआ है, SCH की OG बैरिंग है दोस्तों, ओरिजिनल। इसको लगाते हैं, देखिए ये फ्री इसमें भी है, लेकिन इसमें इस तरीके से करने पे देखिए डायल दिखा रहा है। ये पुरानी बैरिंग हमारी घिस गई है, ये हमारे इसमें सेट नहीं होगी। नई बैरिंग देखिए फ्री है, लेकिन इसमें डायल नहीं है। तो ये हमें हल्का सा कट मारने पे या फिर भी चिपका देने पे इसमें ये बैरिंग जो है लगा देंगे, तो हमारा पंखा जो कूलर है चल जाएगा। तो इसमें हम किसी नुकीली चीज़ की सहायता से कट मार देंगे पहले, हल्का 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 कट मारेंगे दोस्तों। देखिए एक एक दो दो तीन तीन चारों कोने पे एक एक कट हमने इसमें हल्के हल्के लगा दिए हैं। अब हम इसमें नई वाली बैरिंग को जो है बैठा देंगे। देखिए दोस्तों, ये अब ये अपने आप नहीं बैठ रही है, इसको हमें हथौड़ी से ठोक कर बैठाना पड़ेगा। हल्का सा कट न मारने पे बैरिंग जो है टाइट हो गई है, इसका मतलब ज़्यादा घिसा हुआ नहीं था हमारा सॉफ्ट। तो ये नई बैरिंग पे जो है हमारा कूलर चलेगा। तो हम इसको पहले बैठा लेते हैं बैरिंग को। ये देखिए दोस्तों बैठ गई है।
अब ये निकलेगी भी नहीं, एकदम टाइट हो गई बैरिंग। अगर आप चाहें तो इसको हल्का सा फेविक्विक डाल के चिपका भी सकते हैं, लेकिन ये कट मारने पे हल्का टाइट हो गई तो ये निकलेगी नहीं दोस्तों। ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से सेट हो गई है। अब हम जो है कॉइल को इसको सेट कर लेंगे और आपको चला कर दिखा देंगे एक बार। देखिए दोस्तों, ये हमारी आगे वाली बैरिंग में कोई काम नहीं पड़ेगा, इसमें ना ग्रीसिंग के, एकदम फ्री है, सेट है। और इस अब रोटर को, जो हमारी कॉइल है, इसमें हम इसको इस तरीके से बैठा देंगे और पीछे वाला पल्ला भी पैक लगा के सेट कर लेंगे पहले। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने इसको सेट कर दिया है। अब हम इसको स्ट्रेट को इसमें पेच लगा देंगे चारों स्ट्रेट में। उसके बाद कंडेंसर लगा के आपको चला के दिखाएंगे। पहले हम इन पेच को इसमें लगा के एकदम टाइट कर लेते हैं, फ्री हो जाए हमारा एग्जास्ट। ये देखिए, हमने इसको चारों पेच को लगा लिया है। हमारा जो एग्जास्ट का मोटर है एकदम फ्री घूम रहा है हाथ से घुमाने पर। अब हम इसमें कंडेंसर का दोनों तार का लगा देते हैं। कंडेंसर का दोनों तार लगा लिया दोस्तों हमने। अब हम इसको पहले सीरीज बोर्ड से चेक करके आपको चला के दिखाएंगे। ये हमने सीरीज का 2 वायर था, एक वायर को हमने यहाँ पे जॉइन कर दिया, एक हमने यहाँ पे ले रखा है हाथ में। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा है सीरीज बोर्ड। इसका एक वायर हमने यहाँ पे जोड़ रखा है, एक हमने हाथ में रखा है। इसका अर्थिंग चेक कर लिया हमने। अब हम इसको लगाते हैं। अब तार में देखिए दोस्तों, हमारा चल रहा था, अब हमने इसको मेन पे कर दिए, बटन दबाए हैं, हमारा मेन हो गया। मेन वायर देखिए हम चला रहे हैं तो ये देखिए घूमने लग रहा है। कूलर हमारा बहुत ही तेज चल रहा है, बिना आवाज़ किए और बिना रुके चल रहा है। अभी हम लाइन देते थे इसके पहले, बनाने से पहले, तो हमारा जो है धीमे से चल के रुक जा रहा था और आवाज़ कर रहा था थोड़ा थोड़ा, और हाथ से घुमाने फ्री था। अब हमारा वायरिंग चेंज करने के बाद सॉफ्ट में, तो ये हमारा ठीक चल रहा है। दोस्तों, ऐसी ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।